अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू होम फूड सीक्रेट्स एंड हेल्दी लाइफ। जी मेरी प्यारी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे इंशाअल्लाह ताला। जी मेरी प्यारी फैमिली, आज की रेसिपी जो है शलजम का भरता या शलजम का सालन इसे कह लें, बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार बनता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेसिपी आपने मुकम्मल देखनी है। 1.5 किलो हमने शलजम लिए हैं, इसको धो के अच्छी तरह से छील लेंगे। जब तक मैं इसे पील ऑफ करती हूँ, आप जल्दी से जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लिया करें ताकि मज़े की रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। मेरी प्यारी सी फैमिली से हम्बल रिक्वेस्ट है, कमेंट सेक्शन में कीमती राय का इजहार ज़रूर किया करें। शलजम हमने काट लिए हैं, इसको अच्छे से धो लेंगे। 2 टमाटर, 5 हरी मिर्चें, 2 मीडियम साइज़ के प्याज और थोड़ा सा लहसुन लिया है। तमाम मसाले जो है रफली चॉप करके प्रेशर कुकर में डाल देंगे। 1 बड़ा गिलास पानी का डाल के इसको बंद करके चूल्हे पे लगा देंगे। 7 मिनट का वेट लगाएंगे। जब 7 मिनट पूरे हो जाएं फिर इसे खोल लेंगे। विंटर स्पेशल रेसिपीज़ में अलसी के लड्डू, गजरेला, गाजर का हलवा, बेसन के लड्डू हाईली रिकमेंडेड रेसिपीज़ हैं, वो भी चैनल से देख सकते हैं। 7 मिनट के बाद प्रेशर कुकर हमने खोल लिया है। एक्स्ट्रा पानी ड्राई कर लेंगे, फ्लेम फुल कर देंगे और 2 बड़े चम्मच शामिल करेंगे कुकिंग ऑयल के। मिसाले जो जाएंगे वो है 1 टेबलस्पून भर के गुड़ ना हो तो चीनी शामिल कर लें, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून सुरख मिर्चें, अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक और कुछ धनिया पाउडर हाफ़ टी स्पून काली मिर्चें डाल के अच्छी तरह से भून लेंगे। पानी को ड्राई कर लेंगे, लो फ्लेम कर देंगे आधे घंटे के लिए। जब पानी खुश्क हो जाए, ऑयल सेपरेट हो जाए तो धनिया डाल के इसकी गार्निश कर लेंगे। इसको बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार ये शलजम बनते हैं। आइए चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, साथ हमने चावल बना लिए थे। अगर आपको ये पसंद आई है शलजम की रेसिपी तो लाइक कर दें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें एक प्यारा सा कमेंट। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लिया करें। अब मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अपना रखिएगा ख्याल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।